सामान निकालो यार, ये सामान देने सारे जो अभी गिरे हुए हैं बिल्कुल वही देखो। और ये अगर सारे लिखने तो हम सारे लिख देते हैं भाई। ये तो ये कह रहे हैं मतलब पहले कोई बात नहीं बोलो कि भाई आपने ये जो लिखे ये बता दें हमने जिनकी उगाड़ की थी। डायरेक्ट मन लगे ऐसे मारो ऊपर वाले